कि हमें भी शौक है यूँ तो महबत का परव किसी पर इतवार नहीं आता जब बने हो कैलेंडर जिम्मेवारियों के हाथो फिर उस कैलेंडर में प्यार के लिए इतवार नहीं आता चंद अशार से अपनी बात की शुरुआत करता हूँ कि आज मेरा तुतलाना सुनलो कल कुछ खुशूरत भी सुनाओंगा आज इश्क नराज है मुझसे कल इश्क के साथ हाऊँगा हर किसी की जिन्दगी में कुछी दिन खास होते हैं हर किसी की जिन्दगी में कुछी दिन खास होते हैं मैं अपना हर रोज खास बनाओंगा एक दिन किसी गजल का एक दिन किसी गीत का तो एक दिन उस बेभावा का मनाओंगा एक दास्तान निशब्द होकर सुनाऊंगा तुम चुपके से सुनना मैं उसकी चूडियों की खनक सुनाऊंगा एक चोटी सी कविता इसमें लास्ट लाइन में सस्पेंस है कि पतले किसके लिए कह रहा हूं मैं कि जिन पंक्तियों में नाम ना हो उनका वो पंक्तियां रूठ जाती है जिस पल ये आखे न देखे उनको तो ये आखे नम हो जाती है मेरे माथे को हर पल इंतजार रहता है जिनके प्यार का अगर वो ना मिले तो मेरी किसमत रूठ जाती है सच कहूं तो यारो मा के दूर होने के ख्याल से ही ये सांस सांस लेने से मना कर देती है राउल भाई आप इतनी मेंद कर रहे हैं हम सब के लिए तो एक शेर आपकी नजर है कि हमें भी शौक है यूँ तो महबत का हमें भी शौक है यूँ तो महबत का पर अब किसी पर इतवार नहीं आता हमें भी शौक है यूँ तो महबत का पर अब किसी पर इतवार नहीं आता जब बने हो कैलेंडर जिमेवारियों के हाथ हो फिर उस कैलेंडर में प्यार के लिए इतवार नहीं आता एक छोटी सी गजल के साथ मैं इजाद चाहूँगा महक ची सुनेगा कि मेरी लिखी कुछ गजलों से उसकी महक आती है मेरी लिखी कुछ गजलों से उसकी महक आती है इतिफाकन जिस पन्ने में उसका दिया गुलाव रखा है उसी से आती है मेरे करीब रहना चाहते हूँ कि मेरे कुछ दोस्तों को पसंद नहीं कि मैं उसे दूर रहता हूँ उन्हें सिकायत रहती है तो उनके लिए कि मेरे करीब रहना चाहते हो तो मुझसे थोड़ा दूर रहो मेरे करीब रहना चाहते हो तो मुझसे थोड़ा दूर रहो मैं उनसे किनारा कर लेता हूँ जिनकी आखों में महबत नजर आती है जब लवा लब हो गलास तो जाम शलक ही जाता है अगर हुसन वैसा तो नियत फिसली जाती है खुशी में पढ़ूं तो खुश नजर आती है खुशी में पढ़ूं तो खुश नजर आती है जो दुख में पढ़ूं तो उदास नजर आती है ये हिंदी है मेरी जान जो बात करूं तो ये भी बती आती है एक दो शेर उसके वाल मैं ज़्यादत चाहूँगा कि डूबते हुए समुन्दर को समुद्र कभी डूपता नहीं है पर हमने डूपा दिया शायर कुछ भी कर सकते हैं कि डूपते हुए समुद्र को एक नाखुदा की उमीद थी एक नाओ का इंतजार था नाखुदा कहते बोट मैन को कि डूपते हुए समुद्र को एक नाखुदा की उमीद थी एक नाओ का इंतजार था सांसे तो थम चुकी थी बस उसके अलविदा कहने का इंतजार था एक चांद की बाहों में रहकर हमने दूसरे चांद को सजदा किया है यानि जब भी मुहबत की है अधूरा ही किया है कि सतरंज की बाजी को मैं उस वक्त जीत कर भी हार गया सतरंज की बाजी को मैं उस वक्त जीत कर भी हार गया जब आकरी चांद में उसने जगा बदल ली बहुत बहुत शुक्तिया